तो हेलो गाइज, कैसे हैं आप? उम्मीद करते हैं आप अच्छे हो। दोस्तों, जो कीबोर्ड तो आप देखा होगा, लेकिन कीबोर्ड कितने प्राइस में देते हैं जो आपको नहीं पता होता है। तो आज हम बात करेंगे कीबोर्ड का, मतलब कीबोर्ड कितने प्राइस में देते हैं और कीबोर्ड का अनबॉक्सिंग वीडियो है, जो आप भी कीबोर्ड का अनबॉक्सिंग वीडियो देख सकते हो। जो हमारे पास देखिए, ये जो कीबोर्ड है जो कितनी प्राइस के है और ये कीबोर्ड कितने प्राइस के है, जो आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं। जो कीबोर्ड कितने प्राइस का, कहाँ पर जो किस तरीके से खरीदना है, जो सब इस वीडियो में डिटेल में हमने बताया है। वीडियो को आप स्किप नहीं करना है, वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखें। तो चलिए फ्रेंड, देखते हैं वीडियो जो अनबॉक्सिंग के लिए। तो चलिए फ्रेंड, वीडियो का फटाफट आप एक छोटा सा लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जाकर सब्सक्राइब कर देना। तो चलिए फ्रेंड, देखते हैं। दोस्तों, ये वीडियो कैसा लगा? वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को प्लीज़ लाइक कर देना और ये वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना। तो चलिए फ्रेंड, वीडियो हम यहीं पर रख देते हैं। तब तक के लिए बाय बाय।